देखिए जगन्नाथ यात्रा जगन्नाथ भारत वर्ष में पुरी से निकलती प्रारंभ हुई है और आज इस गुजरात में अहमदाबाद भावनगर जामनगर और राजकोट दूसरे तीसरे स्थान पर राजकोट की जगन्नाथ यात्रा है प्रतिवर्ष भगवान जगन्नाथ स्वामी नाना महुआ कैलाश धाम आश्रम से महंत मनमोहन दास महामंडेश्वर मन त्यागी जो आज वर्तमान में महंत है और जगन्नाथ स्वामी की प्रतिवर्ष यहाँ से यात्रा निकलती है जगन्नाथ स्वामी भारत देश को सनातन संस्कृति को संदेश देने के लिए भगवान नगर में जाते हैं। भाईचारा सनातन संस्कृति एक दूसरे से प्रेम भाव मिलने के लिए जैसे हमारे परिवार में रहते हैं ऐसे जगन्नाथ स्वामी एक संदेश देते हैं कि सारा भारत जो वर्ष है एक परिवार के रूप में रहे जैसे जगन्नाथ स्वामी भगवान कृष्ण है बलभद्र बलदेव जी महाराज और बहन सुभद्रा एक साथ में पूरे नगर चर्चा के लिए प्रतिवर्ष निकलते हैं और एक भक्ति का भाईचारा का और सनातन संस्कृति का संदेश देते हैं तो हम आपके जीवन में इस यात्रा से यही समझना चाहिए कि भगवान स्वयं एक दूसरे के प्रेम एक दूसरे का और भाईचारा सनातन संस्कृति का इस भारत वर्ष में प्रचार प्रसार रहे और इस सनातन संस्कृति लिए साधु महात्मा संत पूरे भारत वर्ष में देश देशांतर कई राज्यों से यहाँ पर राम चाहते हैं संत ऐसी नहीं यात्रा में देखिए अहमदाबाद की यात्रा हो के भावनगर की यात्रा हो कहीं की भी यात्रा हो सभी जगह संत भारतवर्ष से पधारते हैं यहाँ पर राम जगह कालवी क्षेत्र से अयोध्या से काशी से मथुरा से वृंदावन से सब यहाँ झाकिया संदेश देने के लिए तो राजकोट शहर में जो शांति पूर्वक और एक श्रद्धा पूर्वक जगन्नाथ स्वामी भगवान की जो रथ यात्रा निकलती है पूरे देश भर को पूरे सनातन संस्कृति को अच्छा संदेश देवे इस इस यात्रा में सभी लोग शांति पूर्वक यात्रा में शामिल हो जगन्नाथ स्वामी का दर्शन करें ये संदेश दिया है तहस आज रोज असाड़ी भीषण नदियों से भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा एक जगह पर निकली रहा है यहां राजकोट शहर में अपन आज आय यात्रा में प्रारंभ तैयारी थे आज सौथी पहला तो मध्य रात कोर्ट वासियों ने � ने ભગવાન જગન્નાથની રથયાત્રાની શુભકામના ભગવાન જગન્નાથ બધાની તમામના છે પૂર્ણ કરે અહીંયા રાજકોટ શહેરમાં ભગવાન જગન્નાથ ની રથયાત્રાની જે આ રૂટ છે આ લાંબુ છે અને આ તમામ રૂટ ઉપર અને રથયાત્રાની સાથે પોલીસ બંદોબસ્ત ની વ્યવસ્થા કરવામાં આવેલ છે